तो आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करेंगे इस बोया का BYM1 माइक और इसका रिव्यू भी करेंगे। तो इस वीडियो के एंड तक देखते रहिए। तो इसका अनबॉक्सिंग करते सबसे पहले तो इसके अंदर क्या क्या है ये देख लेते हैं। तो इसके अंदर ये पाउच मिलता है। इस पाउच के अंदर हम लोग का माइक है, उसके साथ साथ हम लोगों को कुछ यहाँ पर कागजात मिलते हैं और कुछ स्टिकर्स मिलते हैं, यूज़र मैनुअल मिलता है और यहाँ पर कुछ हम लोगों को एक क्लिप मिल रहा है और यहाँ पर एक बैटरी भी मिलता है और फिर यहाँ पर एक हम लोग को ये कनेक्टर मिलता है और ये वाला फोम फिल्टर मिलता है। और फिर हम लोग का मेन जो कंटेंट है वो इसके अंदर है, जो कि हम लोग का माइक है। तो इसके अंदर हम लोग का जो माइक है वो कुछ इस प्रकार दिखता है, जहाँ पर ये जब हम ये देख सकते हैं, ये वाला हम लोग का मेन माइक है। इसके अंदर हम लोग का मेन माइक है और फिर ये जो फोम फिल्टर है ये इसके ऊपर ऐसे करके लग जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हम लोग को देख सकते हैं ये जो यहाँ पर हम लोग के पास ऑन ऑफ या फिर कैमरा और स्मार्टफोन का फीचर है। अगर यहाँ पर ये स्मार्टफोन में रहेगा तो ये आप फ़ोन के साथ यूज़ कर सकते हैं और कैमरा में रहेगा तो आप कैमरा के साथ यूज़ कर सकते हैं। इसका हम लोग एक रिव्यू कर लेते हैं और देखते हैं मेरा जो मोबाइल है उसका माइक ज़्यादा अच्छा है या इसका माइक ज़्यादा अच्छा साउंड कर रहा है, डिफरेंस क्या है ये हम लोग अभी टेस्ट करेंगे। तो दोस्तों अभी जो आप वॉइस सुन पा रहे हैं वो मेरा मोबाइल का माइक्रोफोन से है। और फिर अभी आप जो सुन रहे हैं आप कमेंट में लिखिएगा कि कौन सा माइक ज़्यादा अच्छा साउंड कर रहा है। और अभी जो ये ऑडियो सुन रहे हैं ये हम लोग का बोया वाला माइक से है और आप लोग खुद ही देख सकते हैं कि इसका जो साउंड क्वालिटी है वो कैसा है। मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा कि कौन सा अच्छा साउंड क्वालिटी मुझे लगा और कैसा इसका साउंड क्वालिटी है, कैसा इसका ऑडियो क्वालिटी है, यह मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो आपने देखा ही होगा जो बोया वाला माइक है उसमें जो नॉइस है वो बहुत कम आ रहा था और फिर उसका जो साउंड क्वालिटी था वो भी बहुत अच्छा था। ये जो माइक है आपको अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट में बहुत ही कम प्राइस में मिल जाता है और आप भी इसको ख़रीद सकते हैं अगर आपको इसका ज़रूरत है तो आज का वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।